आपने इन्हें लाने में देर कर दी। क्या मतलब? आप 1 घंटा पहले ले आते तो बचा सकते थे। हार्ट अटैक ही आधा घंटा पहले आया, मैं 1 घंटा पहले क्यों लेकर आता इनको? कमाल की बात कर रहे हैं आप लोग, बेकार की बात है। सही बात है। अरे आप जरा इनको ध्यान से देखिए तो सही, इनकी सांसें चल रही हैं। देखिए भाई साहब, इधर आइए। आप ना मोटा दिमाग में लगाए अपना। अब पंखा बंद करते हो जब एकदम से तो नहीं बंद होता ना, धीरे धीरे होता ना बंद। तो अभी सांसें चल रही हैं, धीरे धीरे बंद हो जाएंगी। और नहीं भी हुई तो हम हैं ना, डोंट वरी। अभी क्या